तो आज हम चेकआउट करने वाले हैं टॉप 5 एनीमे साउंड इफेक्ट्स। मैजिकल स्पेस फ्लेयर, तो इसे सुना है मैंने, काफी बढ़िया है ये। ज्यादातर ब्लास्ट वाले साउंड ही होते हैं इन लिस्ट में। ये फेथ से है क्या? इससे पहले मैंने इसे कभी नहीं सुना है। एनिमेशन तो फेथ वाली लग रही है। हाँ वही है। ये बढ़िया था ये। नंबर 3 पे कौन होगा? आई एम एटॉमिक। ये वाला नहीं, जो पहले वाला था वो मुझे ज्यादा बढ़िया लगता है। इससे पहले जो इसने यूज किया था सिड ने, आई एम एटॉमिक। एटॉमिक नहीं, मैं इससे एग्री नहीं करता हूँ। इससे पिछले वाला बढ़िया था। एटॉमिक नहीं, ये इतना बढ़िया नहीं था। आगे भी है क्या? मैं भूल गया हूँ इस वाले साउंड को। नहीं, फिर भी नहीं, ये उस लेवल का नहीं है। नंबर 2 पे कौन होगा? फिर से फेथ। फेथ के साउंड इफेक्ट तो क्रेजी हैं वैसे। बर्स्ट एलिमेंट, बर्स्ट एलिमेंट ये बढ़िया था। जो बूम की साउंड आई है ना, वो काफी बढ़िया थी। नंबर 1 पे फिर से फेथ, कैलिबर। छोटी सी तुमने वो साउंड सुनी जैसे गॉडजिला की होती है ना, वैसी साउंड आई। दोबारा से सुनो, यहाँ पे आएगी। ये पीछे आई थी ना थोड़ी सी। ये भी बढ़िया था। पर इससे बढ़िया भी मैंने साउंड इफेक्ट सुन रखे हैं एनीमे में। ओ, ये काफी लंबा था। मुझे लगा ये खत्म हो गया। पर आप मुझे कमेंट में बताओ कि आप इस लिस्ट से एग्री करते हो या फिर नहीं।